हेलो दोस्तों, ट्रेन के ब्रेक्स फेल क्यों नहीं होते? भारत की ट्रेनों में एयर ब्रेकिंग सिस्टम का प्रयोग किया जाता है। ये सड़क पर चलने वाले किसी भी वाहन के ब्रेकिंग सिस्टम से अलग है। इसके तहत ब्रेक सिलेंडर में हवा भर दिया जाता है, जिसके कारण ब्रेक पैड पहिए से अलग हो जाते हैं। ट्रेन आसानी से चलती रहती है। आपने वाहनों के लिए ब्रेक लगाया होगा, लेकिन ट्रेन के लिए ब्रेक हटाना पड़ता है। एयर प्रेशर खत्म करना पड़ता है और ये निकाल दी जाती है, तो इसके कारण ब्रेक पैड पहिए से चिपक जाते हैं और ट्रेन रुक जाती है। क्या आप जानते थे पहले से?